नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की वीडियो में। आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप स्नैपचैट में जो प्रॉब्लम होता है, साउंड नहीं आता है जब हम वीडियो बनाते कोई भी जगह का। जैसे कि कहीं गाना बज रहा है, उसके आगे हम खड़े होकर वीडियो बना रहे हैं तो गाने का आवाज़ नहीं आ पा रहा है या फिर बिल्कुल ही म्यूट हो जा रहा है, तो उसको किस तरीके से सॉल्व करेंगे वो आज की वीडियो में बताऊँगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने अपना स्नैपचैट खोल लिया है, ठीक है। तो आपको करना है क्या, यहाँ पे प्रोफाइल वाले आइकन पे आपको क्लिक करना है सबसे पहले। तो जैसा कि आप देख सकते हो ये मेरा प्रोफाइल है, ठीक है। तो आप मुझे ऐड भी कर सकते हो, ये मेरा यूज़र नेम रहा स्नैपचैट का, ठीक है। उसके बाद आपको करना है क्या, यहाँ पे सेटिंग पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है। उसके बाद यहाँ पे आपको दिखेगा नोटिफिकेशंस, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सारा जो नोटिफिकेशन होगा, ये साउंड, वाइब्रेट, जो भी है सारा का आपको ऑन कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। उसके बाद या तो आप सेटिंग में जाइए या तो यहाँ से भी हो सकता है। आप थोड़ा सा इसको होल्ड करके रखे रहोगे तो यहाँ पे आएगा ऐप इन्फो, ठीक है। तो आपको ऐप इन्फो पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हो जैसा कि, तो जैसे ऐप इन्फो पे क्लिक कीजिएगा यहाँ पे आपको दिखने को मिलेगा परमिशन। तो परमिशन पे आपको क्लिक करना है। तो आपको सब में अलाउ कर देना है। जैसा कि देख सकते हैं मैंने कुछ का अलाउ नहीं करा है, तो देख सकते हैं जैसा कि मैं सबका अलाउ कर देता हूँ। आपको अलाउ कर देना है पहले सारा। तो जैसा कि आप देख सकते हो मेरा जो सारा स्नैपचैट का परमिशन है अलाउ हो गया है, कोई भी अभी परमिशन डिनाइड नहीं है, ठीक है। तो अभी मैं फिर से जाके बनाऊंगा वीडियो कोई भी स्नैपचैट से। तो यहाँ पे अब जो भी मैं वीडियो बनाऊंगा कोई भी, ठीक है। तो ये हो गया, अभी मैं सेव कर लेता हूँ इसे। आप देख सकते हो मैं अब कोई भी वीडियो बनाऊंगा तो वो जो भी साउंड होगा हमारा, और यहाँ पे जो भी मैंने अभी बोला था लाइव वीडियो बनाया था उसका साउंड आ चुका है हमारे स्नैपचैट में। इसी प्रकार से आप साउंड के साथ वीडियो बना सकते हैं अपना स्नैपचैट के अंदर, ठीक है। तो आज के लिए यही था। आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर वीडियो में कोई कमी लगी तो आप बताइए कमेंट में क्या कमी लगी। अगले वीडियो से मैं उसे सुधार करके आपके सामने लाऊंगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।